प्रदेशातील नोएडा येथील पैगंबर मोहम्मद यांच्या बाबत आक्षेपार्ह वक्तव्य केल्याप्रकरणी कदीम जालना पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल न्याय न भेटल्यास अन्नत्याग उपोषण करणार समाजसेवक इम्रान खान अमानुल्लाह खान उर्फ गुड्डू खान यांचा इशारा परभणी येथील पैगंबर मोहम्मद यांच्या बाबत आक्षेपार्ह वक्तव्य केल्याप्रकरणी गुन्हा दाखल करण्यासाठी सोमवारी पोलीस अधीक्षकांची भेट घेणार अॅडव्होकेट कामरान खान यांची माहिती काही दिवसांपूर्वी उत्तर प्रदेशातील नोएडा येथे एका समाजकंटकाकडून पैगंबर मोहम्मद यांच्या बाबत आक्षेपार्ह हो वक्तव्य करण्यात आलं होतं या प्रकरणी देशभरात मुस्लिम समाजाच्या भावना दुखावल्या त्यामुळे जालन्यात देखील आज दिनांक तेरा रोजी संध्याकाळी सहाच्या सुमारास मुस्लिम समाज बांधव मोठ्या संख्येने कदिम जालना पोलीस ठाण्यात जमा झाले होते दरम्यान रात्री साडेआठ वाजेच्या सुमारास कदिम जालना पोलीस ठाण्यात पैगंबर मोहम्मद यांच्या बाबत आक्षेपार्ह वक्तव्य प्रमाणे गुन्हा दाखल करून हा गुन्हा उत्तर प्रदेशातील नोएडा येथे तर इम्रान खान यांच्या फिर्यादीवरून हा, फिर या हा गुन्हा दाखल करण्यात आलाय न्याय न भेटल्यास अन्न त्याग उपोषण करणार असल्याचा इशारा यावेळी समाजसेवक गुड्डू खान यांनी दिलाय यापुढे अशा घटना झाल्या नाही पाहिजे यासाठी मुस्लिम समाजातील नेते किंवा धर्मगुरूंनी समोर यावेत असे देखील त्यांनी सांगितले तर दुसरीकडे परभणीत देखील एका व्यक्तीने पैगंबर मोहम्मद यांच्या बाबत आक्षेपार्ह वक्तव्य केल्याप्रकरणी गुन्हा दाखल करण्याची मागणी सोमवारी पोलीस अधीक्षकांची भेट घेणार असल्याचे वकील संघाचे माजी उपाध्यक्ष कामरान खान यांनी सांगितले नाईला जास्त कोर्टात याचिका दाखल करणार असल्याचा इशारा देखील कामरान खान यांनी दिलाय एवढी सर्व मुस्लिम समाजांची उपस्थिती होती नोएडा एक मलून तो उनके ताल्लुक से हमारे जो है तो नबी के तालुक़ से प्रॉफिट के तालुक़ से जो है तो, तो अब्द शब्द जो है तो इस्तेमाल करा उसके ताल्लु से आज हमने जो है तो यहाँ पर ख़दीम जानला पुलिस स्टेशन के अंदर पूरे नौजवानों के साथ और पूरे नौजवानों की वजह से ही एफ दाखिल हुई इसके अंदर कोई लीडरी वीडरी या कोई किस्म का कुछ भी नहीं है ये सिर्फ नौजवानों की वजह से एफ दाखिल हुई और जो है तो इसके अंदर जो है तो पूरे एडवोकेट कामरान खान आप एडवोकेट वजह शेख इमरान और भी और, ये खान ऐसे और भी बहुत से नौ हमारी जिनेद आला जो प्रॉफिट तो के, तो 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 के ताल्लुक से जो है तो अब्द शब्द की जो है तो भाषा वापरे तो उसके ऊपर भी कार्रवाई होना जो शेयर कर रहे और जो इंस्टा पे स्टोरी लगा रहे वो लोगों के ऊपर भी कार्रवाई होना हमारी ऐसी मांगनी करी भी है और हमारी कम्प्लेन के अंदर अभी जो तो आज हमने जो नोएडा का मलून शैतान है जिन्होंने तालुक से ये करा था तो उसके तालुक से तो हमारी यहाँ कंप्लेन हुई और परसों के दिन जो है तो हम जो है तो एस साहब को जो है तो मंडे के दिन निवेदन देने को पूरे वकील वगैरह और सारे मुस्लिम समाज के जो भी वरिष्ठ लोग है उनको भी हम निवेदन कर रहे कि उन्होंने आना और जो है तो वो बागडोर संभालने के वास्ते आगे रहना भाई हम पीछे रहेंगे हमको आगे रहने का नहीं है लेकिन जो ये मामले हो रहे हैं उसके अंदर सबने आगे आने को ना जितने भी जमात के उलमा है और जितने भी लीडर है वो सब लोगों ने आगे आने को होना सर जैसा कि नोएडा नौग, के अंदर एक मलूम इंसान ने हजूर की शान में गुस्ताखी की थी उस तालुक से हर जगह माहौल खराब हो रहा है जैसा कि परवनी में भी अभी हुआ है एफआईआर जिसमें जो आरोपी है उसने भी स्टेटमेंट दिया है सोशल मीडिया के ऊपर क्यों दिया ये स्टेटमेंट क्योंकि नोएडा के में जैसे जो मलून इंसान जो स्टेटमेंट दे रहे हैं ओपनली वो हिसाब से पूरे महाराष्ट्र के अंदर दूसरे लोग भी स्टेटमेंट दे रहे हैं आज परभनी के अंदर जो आरोपी को अरेस्ट किया उसको तीन दिन का पीसीआर मिला उसके खिलाफ इंशाल्लाह मंडे के दिन एफ करने आए यहाँ पे भी और अभी जो नोएडा में हमने कंप्लेन है सेक्शन टू और थ्री फिफ्टी के तहत इनके ऊपर सख्त कार्रवाई करे और हमारी एक रिक्वेस्ट है सरकार से हम गृह मंत्री और मुख्यमंत्री को भी निवेदन देने वाले इसके ऊपर सब कानून बनाए कि हर बारी हर बारी कोई ना कोई स्टेटमेंट दे रहा है हजूर किसान के खिलाफ क्या कार्रवाई कर रहे हैं आप दो दिन तीन दिन में आप बेल करा दे रहे इनके ऊपर भी सख्त कार्रवाई की जाए हमारा यही रिक्वेस्ट है सरकार से भी और हम गृह मंत्री और मुख्यमंत्री और प्राइम मिनिस्टर के पास भी ये भेजने वाले निवेदन अगर कार्रवाई नहीं होती तो अगला कदम आपका क्या हमारा कार्रवाई हम रीट पिटीशन फाइल करेंगे इनके खिलाफ इनके कुछ ना कुछ सख्त कार्रवाई करो और आंदोलन करेंगे अब जब तक हमको इंसाफ नहीं मिलेंगे हम अन्य त्याग का जो है तो, तो उपोषण तो करेंगे हमारी मांगनी हमारे प्रॉफिट के तालुक से हमारी मांगनी को हमारे कुछ योजना वोजना के तालुक से नहीं है तो इस वास्ते हम इसके अंदर कड़क जो है तो उपोषण को बैठने वाले क्यूंकि अभी तक रामगिरी के ऊपर भी कोई फैसला आया नहीं रामगिरी का मैटर भी अभी तक पेंडिंग में है उसको अरेस्ट भी नहीं किया गया ऐसे आरोपी खुलेआम फिर रहे हैं और इनकी हिम्मत बढ़ रही है इनकी जब तक हिम्मत कम नहीं होंगी इनके लिए हमारे सख्सत कार्रवाई करना है आज रोजी इमरान खान अमान खान उर्फ गुडू वही चालीस वर्ष व्यवसाय व्यापार राना दुख की नगर पुलिस स्टेशन ला तकरार दे दिनांक गई तेरह पंचवीस रोजी तेराशे वाजताच्या सुमारास ते त्यांच्या घरी असताना त्यांच्या आलं हे दोन सहा पंचवीस रोजी चॅनल वरती एक कार्यक्रम होता आणि त्या कार्यक्रमामध्ये उमेश पुरी नावाचा पूर्ण नाव माहीत नाही त्यांचं ग्रस्थाने हजरत मोहम्मद पैगंबर आणि आयशा यांच्याबद्दल अश्लील अपमाना टिप्पणी केली हे त्यांच्या लक्षात आल्याने ते आणि त्यांचे सहकारी इथं पोलीस स्टेशनला आले होते दे। आणि त्यांच्या तक्रारीवरून आम्ही गुन्हा दाखल केलेला आहे त्यात कलम बी एन एस दोनशे नव्याण्णव आणि तीनशे त्रेपन्न दोन प्रमाण गुन्हा दाखल केलाय आहे सदरच्या घटना ह्या गौतम बुद्धनगर आयुक्तालय सेक्टर वीस मयडा अद्तीला असल्यामुळे सदर प्रकरणी आम्ही जिरोने एफ आय आर दाखल केलेला आहे आणि सदरचा गुन्हा कोतंब बुद्धनगर आयुक्तालय उत्तर प्रदेश सेक्टर वीस नोएडा भागामध्ये आम्ही वर्ग केलेला आहे आणि त्याचा पुढील तपास ते, ते करतील त्या संबंधाने आम्ही त्यांचे जे पिया आहेत शुक्लासाहेब यांच्याशी पण प्रत्यक्ष फोनवरून बोललेलो हो। आहोत आणि त्यांना तशी माहिती दिली